हेलो दोस्तों, देखो एक ये गाड़ी आया है मेट्रो एज मेरे पास बनने के लिए, और इसका साउंड इतना ख़तरनाक है कि सुन के आदमी डर जा रहा है। और मैं अभी आपको इसका साउंड सुनाता हूँ। ये गाड़ी मैं सेल्फ लिया, आप साउंड सुन सकते हैं। इस गाड़ी का ट्रैक्टर जैसा आवाज़ आ रहा है, और इसे अभी मैं सही करके दूंगा आज बना के। ये गाड़ी का इंजन अभी बाहर हो गया है। ये देखिए इंजन ये बाहर किया हूँ। अभी इसे खोल के अब देखता हूँ कि क्या दिक्कत है, क्या परेशानी। ये बोल्ट खुला और उसके बाद मैंने ये बोल्ट खोला। ये स्क्रू खोला मैंने। देखो दोस्तों, एक हाथ से वीडियो बना रहा हूँ और एक हाथ से खोल भी रहा हूँ। एक ये बोल्ट खुला, एक ये बोल्ट खुला, और ये टेंशनर मैंने निकाला। ओह शिट, परेशानी यहाँ था। ये टाइमिंग चेन बहुत ही ढीला हो चुका है। ये पूरा ढीला है। इस वजह से पूरा ये ट्रैक्टर जैसे टक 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 आवाज़ आ रहा था, और ये रजिस्टर इसका पूरा अंदर घुस चुका है। ये था इसका परेशानी, और इसे मैं चालू करके दिखाता हूँ। पूरा काम करके फिट करके और फिर चालू करके आपको दिखाता हूँ। एक ये प्लग पाना है, इसे मैंने यहाँ पे फंसाया और ऐसे करके फंसाया, और ये 17 का रिंग पाना लेके ऐसा खोला, और ये बाहर हो गया, और ये सब बाहर हो गया, सब मैंने निकाला। ये इसके डमरू भी खराब हो चुके हैं पूरे। ये देखिए ये सड़ गया है, पूरा घिस गया है, आवाज़ आ रहा होगा। और ये पूरा ये 8 नंबर का ये बोल्ट मैंने खोला, और ये बाहर, और ये बाहर ये बोल्ट, और इसे निकाल के ऐसे ये अलग किया मैंने, और ऐसे करके ये बाहर। ये प्लास लेके ऐसा फंसा के, और ये जोर से ऐसा दबा के ये लॉक किया, बाहर बंद। ये 8 नंबर एलेंकी वाले बोल्ट हैं, इसे खोलना है ऐसा, और फिर इसका इस पैड को ऐसा निकालना है। ये बाहर निकल गया पैड, और देखिए पैड पूरा उखड़ा हुआ दिख रहा है, घिसा हुआ। और ये धीरे धीरे करके मैंने ये चेन को ये इसी पोजीशन से ऐसे करके बाहर निकाला। ये चेन अपना निकल गया बाहर। अब इसका लिंक गिनता हूँ और गिन के नया डालता हूँ, रजिस्टर और चेन। ये मेट्रो एज का टाइमिंग चेन है, और इसे मैं अभी डालता हूँ। इसे मैंने एक तार की मदद से बांधा है, और ये टाइमिंग चेन ऐसे रखा है, और ये ऐसे करके इसे धीरे धीरे मुझे अंदर की ओर धकेलना है। इसे एक हाथ से काम भी कर रहा हूँ और एक हाथ से वीडियो भी बना रहा हूँ। दोस्तों देखो, ये अंदर गया, और ये अंदर ऐसे जाके, और ये ऐसे लग गया। देखो दोस्तों, ये चेन लग चुका है। अब इस तार को निकाल के इसका टाइमिंग वगैरह मिलाता हूँ। ये गाइड लगाना पड़ेगा हमें। ये पुराना वाला इसका जो गाइड था, ये पूरा यहाँ से ख़त्म हो चुका था, और इसे हमें नया गाइड लगाना है। नया गाइड यहाँ से डालना है, और यहाँ से होने के बाद ये यहाँ से ये आ गया। अब इसके बोल्ट लगाने हैं। ये बोल्ट
फिर हमें टाइमिंग वाला स्पॉकेट लेना है और इसके ये दोनों बोल्ट लेना है और यहाँ पे लगाना है। और यहाँ इसे टाइमिंग वाले स्पॉकेट को ऐसा लगा के और ऐसे करके चेक करना है। और यहाँ पर टाइमिंग देखना है इसका, पिस्टन का टॉप। यहाँ ये टी का निशान है और ये टी से इंजन में एरो का निशान बना है, वो मिल गया। और उसके बाद हाँ, यहाँ भी टॉप मिल गया। इसे टाइमिंग हो गया ओके। ये इसके दो बोल्ट लगाना है, एक यहाँ और एक यहाँ लगाना है ऐसा, और इसे टाइट करना है। ऐसा टाइट करना है, एक बोल्ट ये टाइट होगा, फिर ये टाइट होगा, ऐसा टाइट करके कंप्लीट करना है। ये एडजस्टर है, देखिए। फिर ये एडजस्टर लगाना है और ये पैकिंग को इस पे ऐसा लगाना है और ऐसे करके ऐसे यहाँ पर फिक्स करना है। फिर इसके 2 10 नंबर के नट हैं, ये लगेंगे और फिर ये लगेंगे। ऐसे इसे टाइट करना है, इसे टाइट करना है। उसके बाद इसे एडजस्ट करना है, ऐसा एडजस्ट करना है, घुमा के छोड़ देना है बस, और ये अपने जगह पे टाइट हो जाएगा। फिर इसका ये टैपिट एडजस्ट करना है ऐसे करके। इसे लॉक लेके ऐसा इस पे और फिर इसे लगा के ऐसा टाइट करना है। और ये हो गया टाइमिंग चेन वाला काम पूरा कंप्लीट। हेलो दोस्तों, देखो इस स्कूटी का बहुत बुरा वाइब्रेशन हो रहा था, गाड़ी कांप रही थी और बहुत बुरा। ये वेरिएटर इसका कटा हुआ था, ये नया है, अभी लाया हूँ मैं। और ये डमरू है, ये भी पूरा कटा हुआ था, देख लीजिए कैसा कटा है इधर से, और ये पूरा कट चुका है। और ये बेल्ट है, और इतना डालने के बाद वाइब्रेशन प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगा, एकदम मक्खन जैसा। हेलो दोस्तों, देखो ये क्लच का बहुत प्रॉब्लम कर रहा था, और ये वेरिएटर फिट ऐसा करना है, इसमें हल्का हल्का ग्रीस लगा लेना है और इसे इस तरफ रखना है ऐसा, एक ये और एक ये, फिर एक ये, फिर एक ये, सब एक ही तरफ रखना है ऐसा, और ऐसा लगा के ये कंप्लीट हो जाएगा। और इसे ऐसे बैठा दिए, ये बैठ गया, और इसे ऐसे लगा, और इसे यहाँ से हमें ऐसा लगाना है। और लगाने के बाद एक ये बेल्ट लगाना है ऐसा, टाइट
फैमिली पेपर मार दें और इसमें हल्का मार दिया जाए ताकि इसकी पकड़ बहुत अच्छी बन जाएगी। और ये होने के बाद बेल में भी हल्का मार दिया जाए, पकड़ बहुत अच्छा हो जाएगा इसका। तब उसके बाद ऐसे करके यहाँ फंसा लें। ये नया बैंडेक्स है, सेल्फ में भी आवाज़ आ रहा था और ये प्रॉब्लम कर रहा था। और ये वाशर हल्का ग्रीस लेके हमने यहाँ पर लगाया और ये हल्का ये सारे बोल्ट टाइट करने हैं जी। और ये बोल्ट और ये बोल्ट है, ये बोल्ट है। गाड़ी का आवाज़ हो गया ना, ज़्यादा ट्रैक्टर जैसा आवाज़ कर रहा था। सब सामान लगने के बाद काम कंप्लीट हुआ।